मॉर्निंग में आया था ड्यूटी में। ड्यूटी आने के बाद से देख सकते हो इधर बैठा हुआ, वो अच्छा नहीं लग रहा है तो क्या करो, वीडियो बना रहा था। थोड़ा हेयर कट किया था, हेयर छोटा किया था तो उसको देख रहा था। उसके बाद हमने खाया, थोड़ा मैगी भूख लगा था तो सोचा थोड़ा मैगी खाते हैं। मैगी खाने के लिए मैगी बनाया। उसके बाद इसमें देख सकते हो मैगी कैसे चाहिए तो कमेंट में बोलो, रेसिपी चाहिए तो। उसके बाद देखो मैगी का टेस्ट बहुत अच्छा है, लुक भी बहुत अच्छा है। मैगी खाया, मैगी खाने के बाद क्या किया, इधर पे कुछ ऑर्डर आया था तो वो लोग ऑर्डर बना रहा था, ये सब कुछ थोड़ा देखा। उसके बाद आया रूम आने के बाद क्या करना है, खाना बनाना है। क्योंकि हमारे स्टोर में आज मीटिंग था, इस वजह से मैं बाहर भी नहीं जा पाया, रूम भी नहीं आ पाया तो खाना खा नहीं पाया, सिर्फ मैगी खाया था पूरा दिन में। तो अभी शॉर्टकट कुछ बना के खा लेता हूँ।